अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और ख्याल रख रहे होंगे अपने बर्ड्स का अच्छे तरीके से। यहाँ तकरीबन 8 से 9 दिन हो गए हैं मैंने अपने यूट्यूब पे कोई वीडियो नहीं डाली है। कोई क्या तकरीबन 9-10 दिन हो गए मैंने एक वीडियो डाली थी कि बजरी कॉलोनी में एक बच्चा आया था, तो उसको हमने देखा। उसके बाद हमने देखा नहीं बच्चा आया है या वो बच्चा बड़ा हुआ है, दूसरा बच्चा आया है, दूसरी मटकी में बच्चे आए हैं या नहीं आए। तो आज हम ऊपर चलेंगे कॉलोनी में और बच्चे भी देखेंगे आए हैं और या नहीं आए। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, मेरी तबीयत सही नहीं थी। तकरीबन 1 हफ्ता हो गया काम किए, मैंने सफाई भी नहीं की है। देखो ना अंदर तो करेंगे सफाई इसकी। सफाई करने के बाद फिर अपन चलेंगे ऊपर और कॉलोनी में देखेंगे कितनी मटकियों में बच्चे हैं और कितनी बच्चे बड़े हो गए हैं। तो मेरा इरादा है कि एक बच्चा उसमें निकालूं और उसे एंटन करूं। तो चलिए सफाई करते हैं। चलेंगे ऊपर और देखेंगे जो बच्चे आए और मटकियों में नहीं आए। और उस मटकी में जहाँ एक बच्चा था उसमें चेक करेंगे दूसरा बच्चा आया है या नहीं, और उस बच्चे को भी देखेंगे कितना बड़ा हुआ है माशाल्लाह। ठीक है, तो चले हम ऊपर चलना यार मुश्किल है, आपको चलिए बेकार चलना पड़ेगा। तो दोस्तों हम ऊपर आ गए हैं, तो चेक करते हैं पहले कि उस साइड मेरे ख्याल से बच्चे थे, नहीं अंडे थे उस साइड पे। तकरीबन 10 दिन तो हो गए, तो चेक करेंगे।
कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शुक्रिया।